हे गाइस, मेरा नाम है अयाज एंड आज आए हुए हम खुशी टेलीकॉम में। और खुशी टेलीकॉम भैया का चैनल का नाम है, तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो। भैया ने नया खोला है एंड भैया पे मतलब हम हर बार आते हैं और स्पीकर देख के जाते हैं, छोटे मोटे जितने भी हैं सारे ब्लूटूथ देख के जाते हैं। कभी भी आज तक हमने होम थिएटर नहीं देखा, तो आज भैया हमारे लिए होम थिएटर लाए हैं भैया। तो कौन सा होम थिएटर सब बताओ, आप ही बताओ। आपके बोट लाए, बोट सबका बाप। अच्छा, बोट का अगर कोई है ही नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, आज के टाइम में बोट से अच्छी क्वालिटी को देता ही नहीं। बिल्कुल, और इट्स अ ब्रांड है, ये तो बड़ा ब्रांड। बाकी क्वालिटी की आप देखना, अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी क्वालिटी, आप खुद देखना कि बोट की क्वालिटी क्या है और क्यों ऐसे कहते हैं कि साउंड का बाप। अच्छा, तो बिल्कुल सब कुछ देखेंगे। बोट का स्पीकर है, मतलब बोट का होम थिएटर है, और इसके बारे में सब कुछ बताएंगे। कितने वाट का भैया ये? 100 वाट का। 100 वाट का ब्रो, मतलब भाई लोग बहुत हार्ड होने वाली है वीडियो, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, इस स्पीकर का नाम है बोट ब्लिट्स 2000। इसका एक छोटा भाई भी आता है जो है बोट ब्लिट्स 1500, और ये उसका बड़ा वाला भाई है। वो मॉडल 1 है, ये मॉडल 2 है, और ये उससे थोड़ा सा बेटर है एंड उसका इसके प्राइस में उसके प्राइस में थोड़ा सा फ़र्क भी है। तो भैया इसको खोलने जा रहे हैं और अभी सब कुछ देखेंगे इसके अंदर क्या क्या आता है। वैसे रिमोट कंट्रोल है और RGB लाइटिंग के साथ मिलता है, और 2-in-1 स्पीकर है, 2-in-1 होम थिएटर है। तो देखते हैं इसमें क्या क्या होता है जो है। एंड इसके अंदर सबसे पहले आपको ये देखने को मिल जाएंगे। आपको ऊपर से नहीं दिखा सकते, बहुत ज़्यादा ऊपर हो जाना पड़ेगा, बट भैया निकाल देंगे। ये इसके कागज वागज है, कागज डॉक्यूमेंट कार्ड है, मिलते हैं, वारंटी कार्ड, इसकी लीड है, एंटीना केबल और इसकी RC केबल। पूरी IPL टीम गाइस आपको इसके साथ मिलेगी। और ये इसका रिमोट, एक छोटा सा बहुत अच्छा सा रिमोट मिलेगा, देख सकते हो आप। और बेस ट्यूबर सबसे मेन बीच में नीचे रखा हुआ है। भारी है क्या? तो गाइस अभी ये इसकी पन्नी वन्नी हटाई जा रही है, इसके साथ बहुत सारी पन्नियाँ मिलेगी आपको, घर में कूड़ा फेंकने में काम आएगी गाइस। माय गॉड गाइस, बहुत ही अच्छा है गाइस। सो गाइस, अभी हम इसको पूरा सेटअप कर चुके हैं एंड इसकी स्पीकर की लुक तो बहुत प्यारी है। पहले सबसे पहले आप देख सकते हो अपने वीडियो में। और क्या कहते हैं, इसमें मेरे को एक सिस्टम अच्छा लगा कि इसमें लाइटिंग का बहुत ज़्यादा मतलब RGB का दे रखा है। एंड अभी साउंड सुनेंगे ना भैया, और चलो फिर स्टार्ट करते हैं। मगर इसकी जो लाइटिंग है ना वो अंधेरे में बहुत अच्छी लगेगी, जैसे नाइट डिस्को होता है ना, डिस्को की टाइप की, तो उस टाइप की इसकी लाइटें हैं। अगर हम लाइटें ऑफ करते हैं तो बहुत अच्छी लाइटें हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एक बार करके देखते हैं यार। लाइटिंग बंद करो, लाइट बंद करो। आज फिर तू छुप जाएंगे दूर होके हमसे कि हमें वो करार नहीं, पहले वाली बात नहीं। तुझे किया आजाद या दी है खुद को सजा, लेकिन तो गाइस अभी हमने इसमें साउंड बजा लिया है एंड अब मैं वॉल्यूम फुल करता हूँ, तो देखना फील करो, बहुत अच्छी आवाज़ आती है। और यहाँ से फुल कर दो भैया, रिमोट से ही फुल हो जाती है। बहुत ज़्यादा करेंगे तो बाहर बंद आ जाएगी। बोट के होम थिएटर पर वीडियो, बहुत ही प्यारा होम थिएटर है। अगर आप लेना चाहते हो तो इसको ले सकते हो, खुशी टेलीकॉम से बाय कर सकते हो। भैया आपको काफ़ी डिस्काउंट देंगे एंड प्राइस इस वीडियो में नहीं बता सकते अभी। और मतलब बहुत प्यारा स्पीकर था। दिल्ली तुमने गरीश सब कुछ बताया आपको। वीडियो देखते हो अगर हमारी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, कमेंट भी ठोक दो, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ लाने में मतलब बहुत मेहनत लगती है, पर हम आपके लिए लाते हैं हर बार और बहुत मेहनत करते हैं। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। नेक्स्ट वीडियो में। तो